ओके फ्रेंड्स, तो आज के इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके स्मार्टफोन को टच करने पर कोई भी एप्लीकेशन टच करते हो, सेटिंग ओपन करते हो, सेटिंग के फंक्शंस फीचर्स को टच करते हो तो यहां पे टिक टिक की आवाज़ आती है, तो उससे आप बंद कैसे करेंगे, ऑफ कैसे करेंगे। किसी भी कंपनी का स्मार्टफोन आप यूज़ कर रहे हो तो आपको इन्हीं कुछ सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके जो है ना वो इस फीचर को आप बंद कर सकते हो। ठीक है, बिल्कुल ही 1 से 1.5 मिनट आपको लगेंगे, इवन कह सकते हो कुछ ही सेकेंड्स आपको यहाँ पे लगने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, सेटिंग एप्लीकेशन ओपन करना है, देन फिर नीचे की ओर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और साउंड्स और साउंड्स एंड वाइब्रेशन करके एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको टिक करना है। टिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस हमारा जाता है, जिसमें फ्रेंड्स नीचे की ओर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और मोर साउंड्स करके एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। देन फिर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से न्यू इंटरफेस हमारा आ जाता है, जिसमें फ्रेंड्स आपके फ़ोन में टच वाले साउंड जितने भी हैं वो सभी के सभी यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि डायल पैड टोन साउंड, लॉक स्क्रीन साउंड, स्क्रीनशॉट साउंड, डिलीटिंग साउंड, फिंगरप्रिंट एनिमेशन साउंड। आप इनमें से किसी भी साउंड्स को आप इनेबल या डिसेबल कर सकते हो, ऑफ या ऑन कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं स्क्रीनशॉट साउंड को ऑफ कर देता हूं तो फिर फ्रेंड्स यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेंगे तो यहाँ पे साउंड जो है वो नहीं आएगी। ठीक है, स्क्रीनशॉट लेने पर वो जो है ऑफ हो जाएगी। वहीं पे लॉक स्क्रीन साउंड को अगर हम ऑफ कर देते हैं तो फ़ोन को लॉक करने पर जो है वो साउंड नहीं आएगी। पर फ्रेंड्स टच करने पर जो टिक टिक की आवाज़ आती है उसे ऑफ करने के लिए, बंद करने के लिए टच साउंड को जो है वो बंद करना पड़ेगा, ऑफ करना पड़ेगा। तो देखिए हमने यहाँ पे ऑफ कर दिया है, तो इस प्रकार से आप ऑफ कर दीजिएगा। उसके बाद आप कोई भी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं, कोई भी फंक्शंस को टच करते हैं तो टिक टिक की आवाज़ जो है वो बंद हो जाएगी। किसी भी कंपनी के स्मार्टफोन में इस प्रोसीजर को फॉलो करके आप इस फीचर को जो है वो काफ़ी आसान तरीके से ऑफ कर सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।